दोस्तों, क्या आपको पता, ये दादाजी बहुत गरीब होते हुए लोगों के बाल काटकर अपने घर को जैसे तैसे चला रहे थे। तभी यह आदमी आकर कहता है, अबे ओ बूढ़े, यहाँ किसको पूछकर दुकान डाली? ये कोई दुकान डालने की जगह है। अब तुमको 10,000 रुपए का चालान लगेगा। यह सुनकर दादाजी हाथ जोड़कर कहते, मालिक मैं बहुत गरीब हूं, दया कीजिए। फिर इस आदमी ने आगे कुछ ऐसा किया कि आपके होश उड़ जाएंगे। लेकिन यह देखने से पहले अपने गरीब पापा के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों, ये आदमी एक मददगार होता है और इसने दादाजी को पूरे महीने का राशन दिया।